भी सारे काम करने पैंदे आ अपने आप, वो भी तुहानू जाग के। हाँ गॉड, ये हैगा वा कोडलैस वैक्यूम क्लीनर। या सो मैं जो इस घर चाहिए सारे बोलिया, मैं वुड वाली फ्लोर ही लाइक करती हूँ, सारे बोलिया तो मैं मतलब कि एहो ही करा के सिर्फ कि बैन नहीं भूंजे, वरना राग मैं लाइक ही नहीं करती। तो वैक्यूम मशीन जी पुरानियां ही सुट दित्तियां, हुण ये नवीं बाय कीती आ। ओके मैं नौ टुट जाएंगे। तो हूँ मैं अज कर रही हाँ, ये कोडलैस वैक्यूम मशीन हैगी आ। वाओ, वेरी लाइट वेट, वेरी लाइट। ओके लेट्स स्टार्ट। बहुत वधिया मशीन हैगी आ, बिना चलाए तो मैं दस दी। टच स्क्रीन डिजाइन, पावरफुल सक्शन, पावरफुल ब्रशलेस मोटर, 6 स्टेज हाई एफिशिएंसी फिल्टर, सो डिटैचेबल बैटरी, वर्किंग टाइम 13 to 40 मिनट, चार्जिंग टाइम 4.5 आवर। सो लेट्स डू। वैसे तो कभी वैक्यूम नहीं फिर बेचारे से, इन्हों उदा चाड़ देने। चलो हुण इनू सैट कर लिया, इसका रिव्यू करिए। ये बेचारा कहना हाय रब्बा, बारी महीने कुत्ते जरूरी भी नहीं सुनी जाती यार, साफ होया है वेरी नाइस। ओ इन्ना गंद आ भी गया, कितना गंद आ गया। तो तुहानू ला के दिखावा, इनू बंद करा। आ वेखो किड्डी वधिया चीज़ है ये। तो फिल्टर वो भी नहीं पाने की लोड़, जो उत्थे जाऊँगी तो ये सुट देनी डस्टबिन च। यप इन्ना गंद आ गया जी। हो